थर्मल साइंस में सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स से हीट इंजन, रेफ्रिजरेटर एंड पंप के ऊपर से बहुत सारे क्वेश्चन आते रहते हैं। वो ऑब्जेक्टिव्स में भी आते हैं और इससे प्रॉब्लम्स भी आते रहते हैं। तो आइए मैं दिखाता हूँ कि कैसे आप ये सब प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। उसके लिए कुछ ट्रिक्स दिखाता हूँ। Here source, sink, source, sink, ये है इंजन, हीट इंजन। ये हो गया रेफ्रिजरेटर, ये हो गया आपका पंप, हीट पंप। अभी हम लोग इसका सबका पहले फंक्शन देखेंगे। हीट इंजन जो है उसका फंक्शंस क्या है, उसका हमारा यूज क्या है कि ये हमें वर्क देगा और बदले में क्या लेता है, हीट लेता है। वो एक Q1 अमाउंट, सिंक को ये Q2 अमाउंट हीट छोड़ेगा और वर्क W अमाउंट छोड़ता है। सोर्स का टेम्परेचर में पकड़ लिया T1, सिंक का टेम्परेचर T2। ये सबका भी वैसे ही, सोर्स का T1, सिंक का T2। तो हीट इंजन का फंक्शन है वो वर्क देना। बाकी रेफ्रिजरेटर का क्या फंक्शन है, ये हमें ये वर्क लेता है और लेके सिंक जो है, जो कोल्ड बॉडी से हीट रिमूव करता है। हीट रिमूव करके सोर्स और एटमॉस्फेयर को वो हीट सप्लाई करता है। वैसे पंप का, हीट पंप का क्या फंक्शन है, वो एटमॉस्फेयर से हीट लेता है, लेके वो हॉट बॉडी जो है, जहां पर हमें हीट का रिक्वायरमेंट है, वो हॉट बॉडी को ये हीट सप्लाई करेगा। ठीक है, और इसको भी हम लोग को वर्क देना पड़ता है। तो हीट पंप में और रेफ्रिजरेटर में दोनों में वर्क हमें देना पड़ता है और हीट इंजन में हमें वर्क आउटपुट में मिलता है। तो ये सब का परफॉर्मेंस हमें निकालना है। परफॉर्मेंस कैसे निकालेंगे? हीट इंजन का परफॉर्मेंस होता है थर्मल एफिशिएंसी, इससे हम लोग को निकालना पड़ता है। रेफ्रिजरेटर और पंप का, हीट पंप का आपका कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस COP, ये होता है इसका, जैसे इसका एफिशिएंसी है, उसका एफिशिएंसी कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस से निकाला जाता है। वैसे ही हीट पंप का भी कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस चाहिए। तो हम लोग इसको कैसे निकालेंगे? हमेशा याद रखिए, ऊपर में हमेशा हम लोग को डिजायर्ड इफेक्ट चाहिए। डिजायर्ड इफेक्ट बाय इनपुट, ये हमें हमेशा याद रखना पड़ेगा तीनों के लिए। तो डिजायर्ड इफेक्ट क्या होता है? हीट इंजन का डिजायर्ड इफेक्ट हमें क्या है, इंजन से मुझे वर्क चाहिए, तो ये हो गया डिजायर्ड इफेक्ट W। और बदले में हीट इंजन को, ये इंजन है, इसमें हम लोग क्या दे रहे हैं, Q1 अमाउंट ऑफ हीट। तो Q1 हो गया इसका इनपुट, Q1 मैं दे रहा हूं और डिजायर्ड इफेक्ट W मुझे मिल गया। वैसे ही रेफ्रिजरेटर का क्या है, डिजायर्ड इफेक्ट मुझे जो कोल्ड बॉडी है, फ्रिज में जो बॉडी हम लोग रखते हैं, कोई भी सामान रखते हैं, उसको हीट कर रहे हैं, उससे कैसे कितना हीट अमाउंट हमें निकालना है, कितना ठंडा कर सकते हैं। तो कितना ठंडा कर रहे हैं, Q2 अमाउंट निकल रहा है, तो ये हमारा है डिजायर्ड इफेक्ट। और बदले में मैं इसको क्या दे रहा हूँ, वर्क दे रहा हूँ। वैसे ही हीट पंप में भी वैसे ही है, मुझे एटमॉस्फेयर से हीट लेके हॉट बॉडी को और हॉट करना है मुझे, तो मेरा डिजायर्ड इफेक्ट हो गया Q2, इतना अमाउंट हीट में और ऐड कर रहा हूँ हॉट बॉडी को, तो ये डिजायर्ड इफेक्ट है। और बदले में मैं इसको क्या दे रहा हूँ, वर्क दे रहा हूं। अभी वर्क, इसमें वर्क का मतलब क्या है, ये देखिए, इंजन Q1 ले रहा है, बदले में Q2 और W छोड़ रहा है, तो इसका मतलब क्या हो गया आपका
W plus Q2 is equal to Q1. That means W is equal to Q1 minus Q2. तो आपको यहां से यार पुट कर देना W का वैल्यू Q1 माइनस Q2 बाई Q1. इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं T1 माइनस T2 बाई T1. क्यों? क्योंकि हमें पता है Q1 बाई T1 इज इक्वल टू Q2 बाई T2 फॉर रिवर्सिबल इंजिन्स के लिए. ये सभी रिवर्सिबल है. तो यहां से हमें मिल जा रहा है Q1 बाई Q2 इज इक्वल टू T1 बाई T2. मतलब Q1 की जगह में T1 लिख सकते हैं, Q2 की जगह में T2 लिख सकते हैं. देखिए मैं भी वही किया हूं. और ये ऐसे भी हो सकता है 1 माइनस T2 बाई T1. That means thermal efficiency of heat engine is 1 minus T2 by T1. वैसे कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस अगर पंप का निकाले तो क्या निकालेंगे? रेफ्रिजरेटर का Q2 by W. Q2 Q2 ही रहेगा. W यहां से W क्या होगा देखिए W plus Q2. ये भी इनपुट है, ये भी इनपुट है, दोनों इनपुट इज इक्वल टू Q1 आउटपुट. तो A प्लस A इज इक्वल टू ये होगा. तो A इज इक्वल टू क्या होगा? Q1 माइनस Q2. यहां से भी हम लोग Q2 की जगह में T2 दे देंगे, Q1 की जगह T1, Q2 की जगह में T2 लिख सकते हैं. तो COP ऑफ रेफ्रिजरेटर इज T2 बाई T1 माइनस T2. इसका भी वैसे ही होगा Q1 W इज इक्वल टू क्या होगा? Q1 माइनस Q2. तो यहां आ जा रहा है T1 बाई T1 माइनस T2 और COP ऑफ पंप, हीट पंप ये सबसे हम लोग को मैथमेटिकल प्रॉब्लम भी आते रहते हैं. हमेशा दिया जाता है कोई भी. इसमें देखिए अननोन कितना वैल्यूज है 1 2 3 4 5. ये पांचों में से दिया रहेगा Q1 दे देगा, Q2 दे देगा, T2 दे देगा. W मुझे निकालना है, W Q1 माइनस Q2 से W निकल जाएगा. फिर T1 निकालना रहेगा तो T1 भी निकल जाएगा. ऐसे करके हर एक का ऐसे निकलता है. तो क्वेश्चन आता रहता है कि थर्मल एफिशिएंसी हीट इंजन का कितना है, कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस रेफ्रिजरेटर का कितना है. वैल्यू दिया रहेगा, एक वैल्यू निकालना पड़ेगा, बाकी सब दिया रहता है. वैसे करके हीट पंप का भी सेम ऐसा है. तो हीट पंप और रेफ्रिजरेटर में दोनों में देखिएगा सेम पैटर्न है, लेकिन इंजन का अलग है. ये देखिए इसमें भी और घुस रहा है, इसमें भी और घुस रहा है. इसमें भी Q2 ले रहा है, Q1 छोड़ रहा है, यहाँ भी Q2 ले रहा है, Q1 छोड़ रहा है. ये भी T1, ये भी T2 है, यहाँ भी T1, सेम T1 T2. ये दोनों पूरा सेम है. इसका दोनों प्रॉब्लम हीट पंप का और रेफ्रिजरेटर का सेम प्रॉब्लम होता है. इसका जस्ट ऑपोजिट होगा. क्या हो जाएगा देखिए लिखा हुआ सेम रहेगा. T1 का जगह T1, Q1 W, Q2 इधर T2 है, बस डायरेक्शन चेंज हो जाएगा. Q1 से Q1 इन होगा, Q2 आउट होगा और W आउट होगा. यहाँ Q1 देखिए इधर नीचे है, ये ऊपर चला जा रहा है. Q2 ये नीचे है, ये ऊपर चला जा रहा है. ये इधर साइड में है, ये इन साइड हो रहा है. ये आउटपुट है, ये इनपुट है, बस सेम है. अच्छा, और इसमें और एक चीज मैं दिखा रहा हूं कि आप अगर गौर कीजिएगा तो इसमें देख सकते हैं कि COP ऑफ heat pump, this is equal to COP of रेफ्रिजरेटर प्लस 1 होता है. कैसे? COP ऑफ हीट पंप क्या है देखिए. COP ऑफ हीट पंप मैं निकाला था इधर, अब देखे ही थे, मैं लिख देता हूं T1 बाई T1 माइनस T2. ठीक है. इसका क्या था रेफ्रिजरेटर का T2 बाई T1 माइनस T2 सेम था. तो अगर इसको हम लोग माइनस करते हैं तो क्या आएगा T1 माइनस T2, T1 माइनस T2. दैट मीन्स 1 आ रहा है. तो दोनों का डिफरेंस जो है वो 1 आ रहा है. तो ये आपका है हीट पंप का और ये है रेफ्रिजरेटर का. मतलब हीट पंप माइनस रेफ्रिजरेटर इज इक्वल टू 1. हीट पंप माइनस रेफ्रिजरेटर इज इक्वल टू 1. दैट मीन्स हीट पंप का COP हो जाएगा 1 प्लस रेफ्रिजरेटर का COP. तो ये आपका एक क्वेश्चन हमेशा आते रहते हैं. तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें ये इजीली कभी रटना भी नहीं है, जस्ट
समझ लीजिए कैसे करके इक्वेशन वो निकालते हैं, ऐसे करके इसको सॉल्व करते हैं।